कालू कुत्ता रसोई में छुपकर आता है। कालू कुत्ता, धीरे से। हम यहाँ कहीं बिस्किट की खुशबू आ रही है। टेबल पर बिस्किट का डब्बा रखा है। कालू उछलकर डब्बा खोलता है। वाह, पूरे 10 बिस्किट। मालकिन पीछे से आती है। मालकिन, कालू, तू फिर से चोरी कर रहा है। कालू घबराकर, नहीं मैडम, मैं तो बस गिनती कर रहा था कि कितने बिस्किट है। मालकिन हंस पड़ती है और एक बिस्किट देती है। मालकिन, अच्छा तो ले गिनती का इनाम। कालू, वाह, अब रोज गिनती करूंगा।